अस्सलाम वालेकुम गाइज़, मेरा नाम है फ़ारूक और आप देख रहे हैं फ़ारूक टिप्स एंड ट्रिक्स। गाइज़, आज की इस वीडियो में हम F&D होम थिएटर 2.1 मॉडल नंबर 510 की रिपेयरिंग करेंगे। ये हमारा सेट कम्प्लीटली ओके है, इसमें इशू कोई भी नहीं है। इसके अंदर लोकल किट इंस्टॉल्ड है जिसको हम TPA किट कहते हैं और डिफरेंट जोन से कंपोनेंट्स हैं वो चेंज किए गए हैं। इस होम थिएटर का जो मदर बोर्ड है वो इसके अंदर इंस्टॉल नहीं है और इसका जो मेन बोर्ड है वो हमारे पास यहाँ पर है और इस बोर्ड के अंदर कुछ इशू है, हम इसको रिपेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो इसके अंदर बोर्ड इंस्टॉल्ड है हम उसका साउंड चेक कर लेते हैं। जो बोर्ड इसके अंदर इंस्टॉल है उसकी बेस क्वालिटी कैसी है, ट्रेबल क्वालिटी कैसी है। सबसे पहले मैं इस मेन बेसर का जो फेस है वो अपनी तरफ कर लेता हूँ ताकि हमें देखने में इजी हो इसके अंदर क्या किया गया। गाइज, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी जो किट अवेलेबल नहीं है, इसलिए पॉइंट नंबर 1 को सील किया गया है, पॉइंट नंबर 2 को भी सील किया गया है। ये DP है ही नहीं और यहाँ पर 3 वेरिएबल्स आपको देखने को मिलेंगे। फर्स्ट वाला हमारा वॉल्यूम का है, सेकंड वाला हमारा बेस का वेरिएबल है, थर्ड इज जो हमारे टोन को कंट्रोल करता है छोटे स्पीकर्स, इसका वेरिएबल यहाँ गिवन है। यहाँ पर एक ब्लूटूथ MP3 किट इंस्टॉल की गई है, इसके अंदर जो ओरिजिनल किट है वो अवेलेबल नहीं है। तो अब हम इसके जो अंदर किट इंस्टॉल्ड है उसका साउंड टेस्ट कर लेते हैं। साउंड हमने 47 पे कर लिया। गाइस, साउंड फुल है छोटे स्पीकर्स का। अब हम छोटे स्पीकर्स का वॉल्यूम कम्प्लीटली बंद कर देंगे और खाली बेस को प्ले करेंगे, चेक करेंगे कि इस मदरबोर्ड की जो बेस क्वालिटी है वो कैसी है। अब सिर्फ और सिर्फ हमने बेस को ऑन किया है, छोटे स्पीकर्स का वॉल्यूम कम्प्लीटली बंद है। गाइस, हमारा बेसर प्रॉपर्ली काम नहीं कर रहा। अगर हम बेसर को ऑफ करवा के छोटे स्पीकर का खाली साउंड ऑन करते हैं तो हमें फिर भी बेसर की डिस्टॉर्शन फील होती है। अगर हम खाली बेसर को ऑन करते हैं, छोटे स्पीकर्स बंद होते हैं, तो हमारा बेसर प्रॉपर्ली बेस प्रोड्यूस नहीं कर रहा। और अब हम इस बेसर को ओपन करके तो इसके अंदर सारे जो कंपोनेंट्स हैं उनको बाहर निकाल लेंगे। तो सबसे पहले हम इसको टर्न ऑफ कर लेते हैं। टर्न ऑफ करने के बाद हम इसके स्क्रूज को निकाल लेते हैं। गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे बेसर के अंदर कितने ज्यादा एक्सपेरिमेंट्स किए गए हैं। जो इसके छोटे स्पीकर्स की वायर्स हैं जिनको हम ट्विटर्स कहते हैं, नॉर्मल स्पीकर्स, उनकी वायर भी सेट के प्लास्टिक को कट करके तो उसके अंदर से पास करवाई गई है। तो दूसरे छोटे स्पीकर की जो वायर है वो यहाँ से पास आउट हुई है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रफली काम हुआ है। और अब हम इसके स्क्रूज को ओपन कर लेते हैं। हमने इसके स्क्रूज को ओपन कर लिया और अब हम सेट को ओपन करने लगे हैं। गाइज, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्लास D एम्पलीफायर को इसके अंदर यूज करवाया गया है और उसके थ्रू साउंड प्रोड्यूस हो रहा था जो इसके अकॉर्डिंगली बिल्कुल सही नहीं था। अगर हम इन दो ICs की बात करें तो यहाँ पर आपको 4 पॉइंट्स यहाँ पर नजर आ रही हैं और 4 पॉइंट्स आपको यहाँ पर नजर आ रहे हैं। जो फर्स्ट 2 पॉइंट्स हैं ये 12 वोल्ट के पॉइंट्स हैं। यहाँ पर 12 वोल्ट माइनस की अप्लाई करवाई गई है, यहाँ पर 12 वोल्ट प्लस की अप्लाई करवाई गई है। यहाँ पर बेसर्स को कनेक्ट किया गया है जो कि हमारा F&D का सब वूफर 6.5 इंच का 1 बेसर है और यहाँ पर 2 स्मॉल स्पीकर्स की ऑप्शन गिवन है जिनको हम ट्विटर्स कहते हैं या फिर सैटेलाइट स्पीकर्स कहते हैं और दोनों के पॉइंट्स एक ही पॉइंट से उठाए हुए हैं। और अब हम इनकी वायर्स रिमूव करके तो सर्किट को बाहर निकाल लेते हैं। यहाँ पर जो कुछ एक्स्ट्रा वायर्स कनेक्ट की गई हैं हम उनको भी रिमूव कर लेंगे। गाइस, ये हमारी ट्विटर की वायर है जो अंदर इंसर्ट थी, हमने इसको बाहर निकाल लिया।
दोनों स्मॉल स्पीकर्स की वायर्स को बाहर निकलवा लिया गया है और हमारे स्पीकर्स कम्प्लीटली इस मदरबोर्ड से डिस्कनेक्ट हो चुके हैं। इसके अंदर एक सप्लाई यूज हुई है जो इस मदरबोर्ड को रन करवा रही थी, वो यहाँ पर अवेलेबल है। हमने अपने होम थिएटर के अंदर से सब कंपोनेंट्स को बाहर निकाल लिया है और गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके अंदर से हमने दो चार्जर्स को बाहर निकलवाया है। ये चार्जर हमारा सैमसंग का था और ये 12 वोल्ट की सप्लाई थी जो कि हमारी इस मदरबोर्ड को रन करवा रही थी और ये हमारा मदरबोर्ड क्लास डी एम्पलीफायर है। और यहाँ पर एक छोटा चार्जर अवेलेबल था जो कि 5 वोल्ट का था। ये गाइज हमारा 5 वोल्ट का अडॉप्टर है। अगर मैं आपको क्लोज करके दिखा सकूँ तो आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं कि हमारे इस अडॉप्टर की जो आउटपुट है वो 4.5 वोल्ट है और 100 मिली एम्पियर्स। वो अडॉप्टर हमारी इस ब्लूटूथ यूनिवर्सल ऑडियो किट को रन करवा रहा था। वूफर के अंदर दो किट्स को इंस्टॉल किया गया था। एक किट हमारी 2.1 एम्पलीफायर मदरबोर्ड की जिसके अंदर बेस सिस्टम अवेलेबल है, ट्विटर के सिस्टम्स भी अवेलेबल हैं। उसको ऑपरेट करवाने के लिए यहाँ पर 12 वोल्ट और 2.5 वोल्ट का अडॉप्टर अप्लाई करवाया गया था। अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो गाइज यहाँ पर आप इसके क्लियरली वोल्टेज देख सकते हैं। आउटपुट पर 12 वोल्ट मेंशन किए गए हैं। 2.5 एम्पियर्स का ये अडॉप्टर है और MP3 सर्किट यहाँ पर आप देख सकते हैं। MP3 यूनिवर्सल किट बोर्ड को रन करवाने के लिए एक और अडॉप्टर यहाँ पर यूज किया गया था जो हमारा 4.5 वोल्ट का अडॉप्टर है और ये 100 मिली एम्पियर्स का है। अब हम इसका जो ओरिजिनल मदरबोर्ड है इसकी रिपेयरिंग करेंगे और इसकी रिपेयरिंग बहुत आसान है, बिल्कुल मुश्किल नहीं है। किसी भी सर्किट की रिपेयरिंग करने से पहले हमने ये चेक करना होता है कि हमारे सर्किट में कोई कंपोनेंट ब्लास्ट तो नहीं है, तो उससे आइडेंटिफिकेशन में आसानी हो जाती है। यहाँ पर गाइज आप देख सकते हैं ये हमारा सारा पावर सेक्शन है और यहाँ से AC से DC में वोल्ट कन्वर्ट हो रहे हैं। ये हमारे 3 मॉसफेट ICs हैं। ये हमारे 2 वेरिएबल्स हैं जिनसे हम वॉल्यूम को कंट्रोल करते हैं और बेस को। यहाँ से हमें स्पीकर्स की इनपुट अप्लाई करवानी होती है और यहाँ से हमें छोटे स्पीकर जिनको हम सैटेलाइट स्पीकर कहते हैं, हमें यहाँ से उनकी आउटपुट रिसीव होती है। मैंने बोर्ड को उल्टा कर दिया, हमें यहाँ पर भी कोई भी कंपोनेंट ब्लास्ट हुआ नजर नहीं आ रहा। सबसे पहले हम इसके साथ पावर को कनेक्ट कर लेते हैं। मेरे पास ये लीड अवेलेबल है तो मैं इसको यहाँ पर कनेक्ट कर लूंगा। अच्छी तरह से आपने इसको कनेक्ट कर लेना है। हमने अपनी लीड को प्रॉपर वे में कनेक्ट कर ली है और अब हम इसको उल्टा कर लेंगे। आपने बिल्कुल ध्यान से उल्टा करना है क्योंकि पावर जोन सी है वो इसके साथ कनेक्टेड है और जो हमारे हीट सिंक है वो भी अभी गर्म हो रहे हैं। सबसे पहले हम इसके अंदर वोल्टेज की टेस्टिंग कर लेंगे कि हमारे वोल्टेज इसके अंदर आ रहे हैं या नहीं आ रहे। अभी आप देख सकते हैं कि हमारे वोल्टेज जोन से वो DC पर सेट है। हम इनको AC पे सेट कर लेंगे। AC पे सेट हो चुकी हैं और हम इन पॉइंट्स पर चेक करेंगे कि हमारे केबल से करंट जोन सा है AC वोल्टेज का वो इन पॉइंट्स पर आ रहा है या नहीं आ रहा। सो गाइज आप देख सकते हैं कि हमें अभी 215 वोल्ट रिसीव हो रहे हैं। हमारी जो वायर है उसके वोल्टेज यहाँ तक प्रॉपरली आ रहे हैं जो कि 215 है। अब आगे हमने DC वोल्ट चेक करना है कि जोन सा यहाँ से सप्लाई जा रही है वो इन कैपेसिटर्स में आ रही है कि हमारे कैपेसिटर्स में वोल्टेज आ रहे हैं या नहीं आ रहे। तो सबसे पहले हम एक कैपेसिटर को पिक कर लेंगे जो कि हमारे यहाँ पर लगे हुए हैं। ये हमारा फर्स्ट कैपेसिटर है और हमें यहाँ पर 14.64 वोल्ट रिसीव हो रहे हैं। अब हम यही काम नेक्स्ट कैपेसिटर पे कर लेंगे। गाइज आप देख सकते हैं हमें यहाँ पर भी 14.76 वोल्ट रिसीव हो रहे हैं और अब हम इन दोनों पॉइंट्स पर चेक करेंगे कि हमारे यहाँ से आगे कितने वोल्टेज जा रहे हैं। सो गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें यहाँ पर 29.42 वोल्टेज रिसीव हो रहे हैं। इसका मतलब है कि हमारा पावर सेक्शन कम्प्लीटली ओके है। हमारा जो मसला है वो एम्पलीफायर बोर्ड में है। यहाँ तक हमारे वोल्टेज बिल्कुल जा रहे हैं और फिर यहाँ से सप्लाई यहाँ पर पास हुई है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि 29.41 वोल्टेज हम यहाँ पर भी देखने को मिल रहे हैं जो कि सेकंड IC को दिए गए हैं और जो थर्ड IC को दिए गए हैं वो यहाँ से दिए गए हैं। हम यहाँ पर भी टेस्ट कर लेंगे। सो गाइज आप देख सकते हैं कि हमें यहाँ पर भी 29.41 वोल्टेज रिसीव हो रहे हैं। इसका मतलब है कि हमारे तीनों ICs में इक्वल वोल्ट जा रहे हैं। और अब हम यहाँ पर कोई भी म्यूजिक अप्लाई करवा कर टेस्ट कर लेंगे कि हमारा कौन सा स्पीकर प्रॉपरली वर्क कर रहा है और कौन सा नहीं कर रहा। मैं यहाँ पर ब्लूटूथ मॉड्यूल यूज़ कर रहा हूँ और उसकी वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। अगर आप वो वीडियो देखने में इंटरेस्टेड हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, आप उस लिंक पर क्लिक करके मेरी वो वीडियो वॉच कर सकते हैं। हमें ये 2 पॉइंट्स देखने को मिल रहे हैं। हमने इन दोनों पॉइंट्स को ऑडियो इनपुट पर लगा देना है और अब हम इसकी पेयरिंग कर लेंगे मोबाइल के साथ और फिर सॉन्ग को लगाएंगे और टेस्ट करेंगे कि हमारा कौन से मॉसफेट IC में प्रॉब्लम हमें देखने को मिल रही है। हमारी ब्लूटूथ डिवाइस हमारे मोबाइल के साथ पेयर अप हो चुकी है और अब हम सॉन्ग को प्ले करवा लेंगे। गाइज हमारा
गाना लग चुका है और अब हम स्पीकर को कनेक्ट करके तो अपने साउंड की टेस्टिंग कर लेंगे कि हमारे कौन से मॉडफेट आईसी में मसला है। हम यहाँ पर 30 वोल्ट का वूफर यूज कर रहे हैं। सबसे पहले हम इसको अपने वूफर वाले पॉइंट पर कनेक्ट करेंगे और चेक करेंगे कि हमारा बेसर सेक्शन कम्प्लीटली ओके है या नहीं। और उसके जो 2 पॉइंट्स हैं वो ये हैं। हम यहाँ पर इसको कनेक्ट कर लेंगे। गाइस इसका मतलब है हमारा बेस वाला सेक्शन कम्प्लीटली ओके है। और अब हम इसी स्पीकर को अपने छोटे स्पीकर वाली जगह पे अप्लाई करवाएंगे और चेक करेंगे कि हमारा वो सेक्शन कम्प्लीटली ओके है या नहीं। उसके लिए हमने एक वायर को इस जैक के अंदर इंसर्ट करवाना है और एक को बाहर। गाइस हमारा ये मॉसफेट ऐसी भी ओके है। और अब हम इसी को नीचे वाले पोर्ट पर टेस्ट कर लेंगे। अब हम इसको नीचे वाले पोर्ट पर टेस्ट करने वाले हैं, जो कि हमारा ये वाइट वाला पोर्ट है। गाइस आप देख सकते हैं हमें यहाँ पर कोई साउंड फील नहीं हो रहा, बल्कि हमारा स्पीकर बाउंस कर रहा है। इसका मतलब है कि हमारे इस मॉसफेट आईसी में कोई ना कोई इश्यू है। अगर हम इसको ऊपर वाले पे अप्लाई करवाते हैं तो हमें यहाँ पर साउंड सुनने को मिलता है। हम अगेन टेस्ट कर लेते हैं। हमने ये टेस्ट करना है कि हमारे कौन सी मॉसफेट आईसी में इश्यू है। उसके लिए हम अगेन अपने क्लैम मीटर को डीसी वोल्ट पर सेट कर लेंगे, जो कि सेट हो चुका है। और एक प्रोब को हम इस आईसी में रखेंगे और टेस्ट करेंगे कि हमारे कौन से पोर्ट में इशू आ रहा है। हमारे यहाँ पर 3 आईसीज गिवन है। फर्स्ट वाली हमारी सब वूफर की आईसी है, क्योंकि इसकी निशानी ये यहाँ पर आपको एक बेसर आईसी देखने को मिल रहा है, जो कि बेस फिल्टर सर्किट में यूज होता है। यहाँ पर एक सैटेलाइट यानी कि स्मॉल स्पीकर का आईसी गिवन है। यहाँ पर भी स्मॉल स्पीकर का जो आईसी है वो गिवन है। हम अब इन दोनों आईसीज को टेस्ट कर लेंगे, क्योंकि हमारा बेस वाला आईसी बिल्कुल ओके है। या तो इस आईसी में इश्यू है या तो हमारे इस आईसी में कोई इश्यू है। तो अब हम सबसे पहले इनमें से कोई भी एक को टेस्ट कर लेंगे। इनको टेस्ट करना बहुत ही आसान है। सबसे पहले हम इस प्रोब को ग्राउंड कर लेंगे और चेक करेंगे कि हमारे कौन से पोर्ट में इशू आ रहा है। गाइस आप देख सकते हैं कि हमें यहाँ पर 13.67 वोल्ट देखने को मिल रहे हैं, जबकि अगर हम इसी वायर को यहाँ पर लगाते हैं तो हमें कोई वोल्टेज देखने को नहीं मिल रहा। यहाँ पर हमें वोल्टेज इसलिए देखने को नहीं मिल रहा क्योंकि ये साउंड का आउटपुट पॉइंट है। यहाँ से ही सप्लाई साउंड को दी जाती है। इसका मतलब है हमारा ये आईसी बिल्कुल ओके है, क्योंकि इसकी आउटपुट में हमें किसी किस्म का कोई वोल्ट नहीं देखने को मिल रहा। अगर हम इसको यहाँ पर टेस्ट करते हैं तो हमें 13.67 वोल्ट देखने को मिल रहा है। यही वजह है हमारा स्पीकर जो सा है वो बार बार बाउंस कर रहा है। नंबर 2 आईसी को हम सक्खर की मदद से बाहर निकाल लेंगे, तो हम जल्दी से इसको बाहर निकाल लेते हैं। हमने अपने आईसी के सारे पॉइंट्स को रिमूव कर लिए और अब हम यहाँ से स्क्रू को रिमूव करके तो अपने आईसी को बाहर निकाल लेते हैं। गाइज हमारा आईसी बाहर आ चुका है और इसका नंबर है TDA2030 है। और अब हम इसी नंबर के सेम आईसी को मार्केट से परचेज करके लाते हैं और इसके अंदर इंस्टॉल करते हैं। मार्केट से मैं सेम नंबर का आईसी परचेज करके ले आया हूँ TDA2030 है। और अब हम इस आईसी को इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे। आईसी के पीछे हम थोड़ी सी हीट सिंक पेस्ट अप्लाई करवाएंगे। हमने आईसी को इसके अंदर एडजस्ट करवा ली है और अब हम स्क्रू को टाइट कर देंगे। आईसी हमारा अच्छी तरह से इसके अंदर सेट हो चुका है और अब हम दोबारा साउंड को टेस्ट कर लेंगे कि हमारा साउंड प्रॉपर्ली चल रहा है या नहीं चल रहा। हमारा सेट चल चुका है और अब हम सॉन्ग को प्ले करवा लेते हैं। हमारी पोर्ट 1 ओके। अब हम पोर्ट 2 को टेस्ट कर लेते हैं।
हमारी दोनों पोर्ट्स ओके हो चुकी हैं, सब वूफर सेक्शन भी हमारा ओके है। ये हमारा बोर्ड कम्प्लीटली रेडी हो चुका है। बोर्ड को हमने बॉडी के अंदर फिट कर दिया, बोर्ड हमारा कम्प्लीटली रेडी हो चुका है। और अब बात है MP3 यानी कि इस यूनिवर्सल ऑडियो किट को स्टार्ट करने की। तो हम जानते हैं कि ये किट 5 वोल्ट पर ऑपरेट होती है। आप इसको 3.5 वोल्ट से लेकर 5 वोल्ट पर इसको इजीली ऑपरेट करवा सकते हैं। तो इसके लिए हमें 5 वोल्ट की सप्लाई बनानी पड़ेगी। तो उसके लिए हम एक IC यूज करते हैं जिसका नंबर है 7805, और वो ये IC है जिसको हमने इसके अंदर इंस्टॉल किया, लेकिन इसके कनेक्शंस को अच्छी तरह अभी नहीं किया। और इसका काम यह है कि इनपुट पर 15 से 18 वोल्ट पिक करता है और आउटपुट पे हमें 5 वोल्ट देता है, और इसका नंबर है 7805। गाइज हमने अपने मीटर को DC पर सेट कर दिया है और अब हम इस बोर्ड के अंदर से 15 वोल्ट ट्रेस करेंगे और 15 वोल्ट हमें इस सेक्शन में देखने को मिल रहे हैं। अगर मैं आपको दिखा सकूं, सेकंड पॉइंट हमारा माइनस का है जो कि ये है, और ये वाला पॉइंट हमारा प्लस का। और आप देख सकते हैं कि हमें यहाँ पर 14.64 वोल्ट देखने को मिल रहे हैं। IC को हमने बोर्ड में एडजस्ट करवा लिया है और यहाँ पर जो पॉइंट नंबर फर्स्ट है, हम इन दोनों पॉइंट्स को अगर पिक करते हैं, फर्स्ट वाले को और सेकंड वाले को, सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें 14.64 वोल्ट देखने को मिल रहे हैं। अगर हम IC को यहाँ पर ट्रेस करते हैं तो यहाँ पर हमें 5 वोल्ट देखने को मिलेंगे। ये वाली लेग IC की थर्ड है और गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें 5.02 वोल्ट देखने को मिल रहे हैं। IC की लेग नंबर 1 पर हम 14.64 वोल्ट अप्लाई करवा रहे हैं और लेग नंबर थर्ड पर हमें IC 5.02 वोल्ट दे रहा है, जो कि बिल्कुल परफेक्ट है। इस किट की माइनस वायर को, जो हमारी ये वाली वायर है, हमने इसको IC की लेग नंबर 2 पर कनेक्ट कर दी है, और जो हमारी ये वाली वायर है जो कि पॉजिटिव की, हम जैसे इसको इस पॉइंट पर कनेक्ट करवाएंगे लेग नंबर 3 पर, जहां पर 5.02 वोल्ट आ रहे हैं, हमारी किट स्टार्ट हो जाएगी। गाइज आप देख सकते हैं कि लेग नंबर 3 पर कनेक्ट करते ही हमारी जो ब्लूटूथ किट है वो चल चुकी है, और अब हम यहाँ पर इसकी सोल्डिंग कर लेंगे। इस किट से हमें 3 वायर्स रिसीव हो रही हैं, जो कि ये वाली वायर्स हैं 3। सेकंड वाली ग्राउंड है, लेफ्ट आउटपुट है, और फर्स्ट वायर हमारी राइट आउटपुट है। हम इन तीनों वायर्स को कनेक्ट कर लेंगे। ये आउटपुट की वायर्स हम इनपुट सेक्शन पर कनेक्ट करेंगे, और हमारा इनपुट सेक्शन के ये 2 पॉइंट्स हैं, तो ये 3 पॉइंट्स हमारे इनपुट सेक्शन के हैं। सेकंड वायर जो ये है, ये हमारी सेकंड वायर है, ये ग्राउंड है, हम इसको ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर लेंगे। एक वायर को हम इस पॉइंट पर कनेक्ट कर लेंगे और दूसरी वायर को हम इस पॉइंट पर कनेक्ट कर लेंगे। कनेक्शंस हमारे बोर्ड के कंप्लीट हो चुके हैं और अब हम इस बोर्ड को बॉक्स के अंदर फिट करके तो इसका फाइनल साउंड टेस्ट कर लेते हैं। गाइस सिस्टम हमारा कंप्लीटली रेडी हो चुका है और अब हम इसके साउंड की टेस्टिंग कर लेंगे। स्पीकर्स की वायर्स हमने इसके साथ अभी कनेक्ट नहीं की। सबसे पहले हम खाली बेसर को टेस्ट करेंगे, फिर हम खाली स्पीकर्स को टेस्ट करेंगे। तो हम सॉन्ग को प्ले करवा लेते हैं। अभी सिर्फ और सिर्फ हमने बेसर को ऑन किया है। गाइस हमारा बेसर परफेक्टली काम कर रहा है। अब हम बेसर को बंद कर लेंगे। अब हम छोटे स्पीकर्स का साउंड टेस्ट करने लगे हैं। अभी हमने एक स्पीकर कनेक्ट किया, अब हम दूसरा भी कनेक्ट करने लगे हैं।
साउंड क्वालिटी बहुत ज़्यादा बेहतर हो चुकी है। साउंड की क्वालिटी पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर हो चुकी है और अब हम बेसर को भी साथ ही टेस्ट करेंगे। ब्लूटूथ यूनिवर्सल किट को इंस्टॉल करने के बाद हमने कम्प्लीटली टेप की मदद से एयर लॉक कर दिया, जिसकी वजह से बेस की क्वालिटी बहुत ज़्यादा बेहतर हो चुकी है। वूफर की एयर लॉक करने से साउंड की क्वालिटी बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाती है। गाइज, आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको आज की वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर लें, वीडियो का लिंक अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।